भाई सब कैसे। आज मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब हो रही थी, सर्दी जुकाम भी हो रहा था, इसलिए कुछ ऐसा देसी इलाज है जो आप कुछ करके अपनी सर्दी खांसी घर पे ठीक कर लेंगे। जानने के लिए बने रहे वीडियो में। आज पहले तुम गैस पर गर्म पानी करके वो पी लो, थोड़ा ककूना करके। उसके बाद मैं बताता हूँ देसी दवा, सर्दी जुकाम भग जाएगा इससे। गाइस, हमने गैस पे गर्म पानी करके हल्का सा ककूना पहले तो वो पिया। उसके बाद एक देसी दवा है जो अपन घर पे बना सकते, बताता हूँ मैं। जानने के लिए बने रहे वीडियो। मैंने देसी दवा बताई थी, वो देसी दवा यह है कि शहद, थोड़ा सा 1 चम्मच शहद लेना। शहद को बोलते हैं, शहर में हनी भी बोलते हैं इसको, गांव में शहद माखा मूल्य बोलते हैं। उसके बाद एक चुटकी हल्दी, और जैसे कि आपके पास जैसे शहद भी नहीं हो तो जो नमक रहता है, नमक और हल्दी, इसको भी खा लेना। ये भी एक देसी दवा है।